सुबह की पहली किरण के साथ बरगी डैम में सेना के जवान और एनडीआरएफ के जो कुशल गोताखोर हैं उन्होंने मोर्चा संभाल लिया है और अब वो अपनी तैयारी में जुट गए हैं ठीक उसी जगह पर जहां पे ये क्रूज डूबा था गुरुवार को। आप देख सकते हैं सामने सेना के जवान जो हैं उनके जो गोताखोर हैं, एक्सपर्ट हैं जो इस तरीके के रेस्क्यू ऑपरेशंस में, वो अब विशेष नाव के जरिए पहुंच रहे हैं उस जगह पे। आपको बता दें कि ये जो आप इनटेक देख रहे हैं इसी के पास में वो क्रूज बोट डूबी थी जिसे निकालने के लिए भी कोशिशें जारी है, लेकिन इन सब के बीच जो लोग लापता हैं या जो लोग उस क्रूज के अंदर अगर कोई फंसा हुआ है, अगर शव है, तो उन्हें अब इन गोताखोरों की मदद से निकाला जाएगा। आप सामने तस्वीरों में देख सकते हैं ये स्पेशल एक तरीके से तैयारी की गई है पूरी सेना की तरफ से। ये आप देख सकते हैं किस तरीके से इन्होंने अपनी पूरी इक्विपमेंट्स पहने हुए हैं, चश्मे पहने हैं, पानी के भीतर भी देख सकने की तैयारी है, ऑक्सीजन सिलेंडर से इनके पास। और अब यही गोताखोर जो हैं ये उस क्रूज के अंदर जाएंगे जो डूबा हुआ है और उसके अंदर जा कर के तलाशने की कोशिश करेंगे कि कोई जीवित है या नहीं है, शव भी है तो सम्मानजनक तरीके से उन शवों को भी बाहर निकालने की तैयारी की जाएगी। यानी रात भर से जो रेस्क्यू ऑपरेशन एक तरीके से थम सा गया था अंधेरे की वजह से, वो अब एक बार फिर से दिन चढ़ने के साथ शुरू हो गया है और अब इन गोताखोरों के ऊपर जिम्मेदारी है उस डूबे हुए क्रूज के भीतर जाने की और उसके अंदर जाकर के ये देखने की कि वहाँ जो मौजूद हैं वो जिंदा हैं या फिर नहीं। हाँ।